नमस्कार, अनादि टीवी के इस खास कार्यक्रम आवाम की आवाज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जया शर्मा। आवाम की आवाज में हम आपकी आवाज को पहुंचाते हैं शासन और प्रशासन तक और पूछते हैं उन जिम्मेदारों से सवाल। आज भी उन जिम्मेदारों से जनहित के मुद्दे पर हम लेंगे जवाब। तो आवाम की आवाज में आज बात करेंगे टीकमगढ़ के पलेरा की, जहां सफाई कर्मचारियों के काम बंद करने से गंदगी का अंबार लग गया है। तो एक तरफ देश से गंदगी भगाओ के लिए देश भर में स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। इधर टीकमगढ़ के पलेरा में जिम्मेदारों की अनदेखी के चलते गंदगी का अंबार लगा हुआ है। दरअसल सफाई कर्मचारियों ने पिछले 10 दिनों से नगर में साफ सफाई नहीं की। नतीजा, जगह जगह कचरा और गंदगी का अंबार लग गया। सफाई कर्मचारी कलेक्टरेट पर भुगतान की मांग कर रहे हैं, इसीलिए उन्होंने काम करना बंद कर दिया। इसके पीछे टेंडर के खेल को एक बड़ी वजह माना जा रहा है। नगर में पहले साफ सफाई का ठेका भूमिका समाज कुबरी संस्था के पास था, लेकिन अधिकारियों ने नेताओं के दबाव में ओमा ट्रस्ट को ठेका दे दिया है। अधिकारियों की करतूत सफाई कर्मचारियों को नागवार गुजरी और उन्होंने काम करना बंद कर दिया। वहीं इस पूरे मामले को नगर परिषद सीएमओ ने राजनीतिक विवाद बताते हुए अपना पल्ला झाड़ लिया। कैमरे के सामने कुछ भी कहने से वे बचते नजर आए। दे सकते हैं कि क्या मौका तो दो, हमें काम कर रहे थे। नहीं तो बता दो आप क्या समस्या है, किस वजह से काम नहीं कर रहे, क्या उन लोगों की मांग है। भाई एक बात बताओ, मांग एनजीओ की उनकी व्यक्तिगत मांग है, मेरा उसमें कोई मांग तो वही उसी संबंध में तो बात करनी है आपसे। एनजीओ वालों की क्या समस्या है, एनजीओ से ले लो। नहीं झाड़ू लग रही कम से कम एक आध हफ्ता हो गया। नहीं ये तो पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे बाहर में कचरा डला ही रहता है। नहीं इसके बारे में तो मेरे को जानकारी नहीं है कुछ भी, लेकिन मैं तो ये देखना चाहता हूँ इधर सफाई एक हफ्ते से नहीं हो रही। ये चाहता हूँ कि यहाँ पे गंदगी फैली रहती है तो सफाई चाहता हूँ हम लोग तो। अरे पहले ये था कि मान लो इधर के जो राजयोग जो थे ना, तो वो नेता तो क्या है उनके खास आदमी के पास था ठेका। अच्छा, वो एनजीओ में जो चलता हाँ एनजीओ में वो चलता है, तो पहले था उनके पास, अब हो गया ये दूसरे के पास ठेका। अच्छा जी, अभी एनजीओ का जो टेंडर है वो दूसरे के पास। हाँ दूसरे के पास हो गया, तो उनने सीपा वीपा को जिसने भी भड़का दिया हो, सो वो काम वाम नहीं हो रहा है। कोरोना चल रहा है, वो मान लो आदमी परेशान है। कम से कम 8 दिन से नहीं हुई, 8-10 दिन से झाड़ू लगी, नाली भई अखी और कचरा, आदमी बीमार हो रहा है। वैसी को जो बीमारी चल रही। हाँ तो बहुत परेशान है भाई साहब, इतने परेशान है क्या बता। अरे 1000 आदमी आ रहे, हाँ मुँह बांध के निकल नहीं पाओ, इतना बास दे रहा है। गंदगी, मच्छर हो रहा है, आदमी बीमार हो रहा है। अच्छा। हाँ कोरोना तो बाद में मान लिया, पहला जो कचरा मान लिया वो आदमी का। दे सकते हैं कि क्या मौका तो दो, हमें काम कर रहे थे। तो एक तरफ देश में स्वच्छ भारत अभियान चलाया जा रहा है, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सपना है, पूरे भारत को सफाई से प्रेरित करने का, लोगों को सफाई के प्रति जागरूक करने का। लेकिन दूसरी तरफ आप किस तरह से गंदगी का अंबार लगा सकते हैं, पलीता किस तरह से इस योजना को लगाया जा रहा है, वो आप टीकमगढ़ के पलेरा के जिम्मेदारों से सीख सकते हैं कि आखिर कैसे यहाँ पर गंदगी का अंबार लगाया जाता है। स्वच्छ भारत अभियान की किस तरह से धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, ये और भी ज्यादा हम समझेंगे। हमारे साथ फोन लाइन पर हमारे संवाददाता सद्दाम फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सद्दाम, ये पूरा जो घटनाक्रम है वो विस्तार से आपसे समझना चाहेंगे कि क्या जिम्मेदारों की इसमें लापरवाही है कि आखिर पलेरा में गंदगी का अंबार लगा हुआ है, या फिर ये समझे कि दो संस्थाओं के बीच वर्चस्व की लड़ाई का नतीजा सामने आ रहा है। जी बिल्कुल जया, मैं पहले तो आपको पूरा मामला बता दूं कि एक तरफ कोविड-19 के नियम कायदों के पालन के लिए राज्य सरकार और जिला प्रशासन अधिकारियों द्वारा सख्ती की जा रही है और करोड़ों रुपए पानी की तरफ बहाया जा रहा है और संदेश दिया जा रहा है, जनता से अपील भी की जा रही है कि दूरी बनाकर रखें और घर के आसपास साफ सफाई रखें। लेकिन पलेरा नगर के ना तो राज्य सरकार और ना ही जिला प्रशासन वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशों का पालन हो रहा है, क्योंकि पलेरा नगर में कई दिनों से गली गली में गंदगी का अंबार लगा हुआ है और अंबार लगा हुआ है, जिसमें राजनीतिक स्वार्थ के कारण दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि पुराना जो एनजीओ था, जिसका ठेका चूंकि सफाई कर्मी थे,
जो उसमें काम कर रहे थे, लेकिन अब वह ठेका दूसरी संस्था के पास चला गया जो स्थानीय राजनीतिक व्यक्ति का चहेता नहीं है। उस स्थानीय राजनीतिक व्यक्ति के द्वारा सफाई कर्मियों को भड़का दिया गया है कि आप लोग हड़ताल पर जाओ और अपनी अनुचित मांगों के लिए, और उनके द्वारा कुछ ऐसी मांगे भी की जा रही हैं जिनकी पूर्ति अभी नहीं की जा सकती है। इसी की आड़ में सफाई कर्मियों को हड़ताल पर भेज दिया गया है, जिसकी वजह से शहर में सफाई नहीं हो रही है। वही मेरा सवाल था सद्दाम के दो संस्थाओं के वर्चस्व की लड़ाई का नतीजा कि यहाँ पर गंदगी का अंबार लगा है। हैरानी है, यहाँ के निवासी खुद ये कह रहे हैं कि हम कोरोना से बाद में मरेंगे, लेकिन यहाँ पर जो गंदगी व्याप्त है, जिम्मेदारों की अनदेखी का नतीजा, उससे पहले मर जाएंगे। जिम्मेदार इस दिशा में कोई कदम क्यों नहीं उठा पा रहे हैं? जी बिल्कुल, स्थानीय जो विधायक राहुल सिंह लोधी हैं, उनके द्वारा जैसे ही उन्हें इस पूरे मामले की जानकारी लगी तो उनके द्वारा कलेक्टर को अवगत कराया गया, और कलेक्टर को अवगत कराने के बाद जो अभी नगर पंचायत सीएमओ थे उनका तुरंत ही वहां से स्थानांतरण कर दिया गया है और नया सीएमओ वहां पे आ गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि मतलब राजनीतिक वर्चस्व की वजह से पलेरा नगर की जनता को ऐसा भुगतान करना पड़ रहा है। अच्छा सद्दाम, ये क्या पहली बार है इस तरह का पूरा घटनाक्रम? और ये मुझे टेंडर के पीछे का खेल बताइए, अगर आप जानकारी दे पाए तो, कि कितने कितने समय में टेंडर होता है, और ये जो प्रोसेस पूरी हुई है, जो दो संस्था बताई जा रही है, भूमिका समाज कुबरी संस्था और अभी ओमा ट्रस्ट को ठेका दे दिया गया है, टेंडर पूरा होने के बाद ही ये ठेका ओमा ट्रस्ट को मिला है या बीच में से ही दे दिया, जिसके कारण सफाई कर्मी नाराज है? नहीं जया, बिल्कुल मैं आपको बता दूं कि जो एनजीओ भूमिका समाज कुबरी संस्था का था, ये हर एक साल में चेंज होता है। हाँ। जो अब दूसरे एनजीओ टेंडर को मिला है, जिसका ओमा ट्रस्ट एनजीओ है, उनको यह टेंडर मिला है, जो अब काम करने के लिए सफाई कर्मियों को भड़का दिया गया है कि इस टेंडर पे काम नहीं करना है आपको। तो उसी वजह से जो सफाई कर्मी, जो स्थानीय सफाई कर्मी हैं, वो लोग हड़ताल पर चले गए हैं और इसकी वजह से सफाई नहीं हो पा रही है। लेकिन जब टेंडर ओमा ट्रस्ट को मिला है तो फिर इन लोगों की नाराजगी क्यों सामने आ रही है सद्दाम? क्यों आखिर दूसरा जो संस्था है वो इन सफाई कर्मियों को परेशान करवा रहा है, या सफाई ना करने के लिए बोल रहा है, कि भड़का रहा है कि आप सफाई मत करिए यहाँ पर? बिल्कुल जय, मैं देखो आपको बताना चाहूंगा कि जो स्थानीय राजनीतिक नेता हैं, उनके चहेतों को यह टेंडर नहीं मिला, जिसकी वजह से जो उन सफाई कर्मियों को भड़का दिया गया है कि आप लोग काम नहीं करें और और अपना कलेक्टर रेट के उस पर काम करने की मांग करें, जिससे वो लोग बौखला गए हैं और काम करने के लिए मना कर रहे हैं कि हमें कलेक्टर रेट पे रखा जाए, जबकि ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि एनजीओ में जो काम करते हैं उनको सैलरी बेस पे रखा जाता है प्राइवेट पर। ठीक है, मैं लौटूंगी आपके पास सद्दाम, बने रहिएगा। हमारे साथ हल्के सिंह जो रहवासी हैं वो फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। हल्के जी, बहुत स्वागत है आपका अनादि टीवी पर। जी हल्के सिंह जी, किस तरह की परेशानियां हो रही हैं टीकमगढ़ के पलेरा में आप लोगों को? गंदगी का अंबार चारों तरफ लगा है, रहवासी कह रहे हैं, आप लोगों के बीच में से एक आवाज उठ रही है कि हम कोरोना से बाद में मरेंगे, लेकिन गंदगी से पहले हमारी मौत आ जाएगी। जी जी, आपको ये बताएंगे कम से ये टेंडर के बारे में बड़े बड़न की लड़ाई हो रही, नेतन की, जनता पिसी जा रही बीच में, आपको बताएं मैडम। हाँ हाँ, तो ना 8-10 दिन से कोई सफाई हो रही है, न कोई सुनवाई होती है। अब कैसे बड़े बड़े लड़ रहे हैं और मान लो जनता पिस रही बीच में, क्या बे सोच रहा है, मान लो उन लो टेंडर है तो अब इन लो टेंडर पहुंच गो, मान लो विधायक जी के खास आदमी लो, इनके राहुल के उन लो खास आदमी लो टेंडर पहुंच गो, तो जे मान लो इन जिनको पुराना टेंडर है तो उन्होंने मना कर दी कि काम नहीं करने से। जब राजनीति में जनता पिस रही, ये लोग अपनी में लगी लड़ाई में, जनता परेशान है। अच्छा, राजनीति में अपनी वर्चस्व की लड़ाई में ये जो राजनेता हैं ये अपनी रोटियां सेक रहे हैं, जनता परेशान हो रही है, जनता की परेशानी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये वर्चस्व की लड़ाई हल्के जी क्यों हो रही है, ये सवाल है। टेंडर की एक प्रोसेस होती है और टेंडर प्रोसेस के मुताबिक पहले जो संस्था है कुबरी संस्था, उसके पास टेंडर था, अब ये टेंडर ओमा ट्रस्ट को मिल गया है, तो परेशानी किस बात की है? क्यों आखिर सफाई कर्मियों को भड़काया जा रहा है? अब जी जैसे मैडम, जैसे उनके पास शायद मान लो उनके पास नहीं था, मान लो उनके पास टेंडर पहुंच गया, इनका हट गया। हाँ। है तो इस चीज में लड़ाई मची के मान लो कि हम कहीं का कहीं जाए कि जे सोच रहा है कि हमारे आदमी को मिल जाए तो हमें कमीशन मिले, बे सोच रहा है हमें मान लो जनता की किसी को फिक्र नहीं है, उनको तो अपने काम से मतलब है कि हमको तो 2 पैसा मिल, मतलब हमारे आदमी को मिल रहा है, हमको कमीशन मिलना चाहिए, जे मिलना चाहिए। आपको बताएं लेकिन ऐसी स्थिति में जो सफाई कर्मी इन
बड़े बड़े लोगों की बातों में आ रहे हैं, उनको तो कहीं से लाभ नहीं हो रहा है ना। अगर ट्रस्ट की तरफ से काम करेंगे तो पैसा मिलेगा। अब तो घर में बैठे हुए हैं, पैसा कहाँ से मिल रहा है, घर कैसे चल रहा है इनका, सफाई कर्मियों का? अरे तो जी अब तो मजबूर है। अब बड़े को तो दुनिया डराना, जैसे हमारी आवाज भी आप दबा से, जैसे बड़ा आदमी हमारे ऊपर भी गुस्सा हो जाएगा या कोई धमकी कुछ भी देगा तो हम तो डरा जाएंगे ना, अपने घर बैठ जाएंगे। तो हम गरीब आदमी है, हम मान लो हम लोग इतना नहीं, अपने भैया मजबूर कहते हैं, खाते हैं, अब कोई दबका देगा बड़ा तो हम डरा जाएंगे। आपको बताएं 10 दिन से सफाई नहीं हुई है क्षेत्र में और उसके बाद जिम्मेदारों की आंखें नहीं खुल रही है। आप लोगों ने क्या इस संबंध में किसी से शिकायत नहीं की? जो जिम्मेदार अधिकारी वहां बैठे हैं परिषद में, आप लोगों ने नहीं कहा कि आखिर आप लोगों की गलतियों का खामियाजा आम जनता क्यों भुगते, क्यों यहाँ पर सफाई व्यवस्था चरमराई हुई है? जी मैडम, आपको एक बात बता दें आपसे, यहाँ कोई सुनवाई नहीं। देखो दे बैठे, आपको बता कहाँ जाए, बताओ आप शिकायत लेके कहाँ जाए आप बताओ। जैसे आम जनता है उनको मान लो कितना फर्क पैदा, जैसे उसको तो इतना ही ज्ञान है कि चलो नगर पालिका में शिकायत का आए, आप अटकाई भी ढंग से नहीं बोलते हैं। आपको बता दें, हाँ तुम जाओ हो जाएगा, चलो भगो, मान लो जनता से ढंग से भी नहीं बोलना, तो इसलिए नगर पालिका। यानी हल्के जी ये बताइए, जो लड़ाई है ये विधायक के बीच भी है, विधायक भी कहीं ना कहीं इसमें शामिल है इस वर्चस्व की लड़ाई में? विधायक जी संगे हैं और ये मतलब दो विधायक जी की और इनकी तो मैटर चल ही रहो मैडम, न तो काय जो मान लो ड्रामा हो तो मान लो जी हल्के साहू जी, बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुड़ने के लिए, इस बातचीत के लिए। और कमलेश कुशवाहा जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, तहसीलदार साहब हैं। कमलेश जी, बहुत स्वागत है आपका अनादि टीवी पर। थैंक यू मैडम। कमलेश जी, टीकमगढ़ के पलेरा की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर पिछले 10 दिन से सफाई कर्मी काम नहीं कर रहे हैं, 10 दिन से गंदगी का अंबार लगा है। बताया जा रहा है कि जो 2 संस्थाएं हैं, एक संस्था समाज कुवरी संस्था, भूमिका समाज कुवरी, और दूसरी ओमा ट्रस्ट, इन दोनों के बीच में वर्चस्व की लड़ाई चल रही है और जिसका खामियाजा आम जनता भुगत रही है। हाँ मैम, नहीं इसका है, आज निराकरण हो जाएगा और आज से जो नई वाली टेंडर वाली टीम है वो पहुंच जाएगी आज। क्या उनसे बात हो गई है जो भी, हाँ, और अभी इसका हमने जब तक है स्थायी अपने कर्मचारियों से काम करवा रहे हैं। हाँ। और सफाई का ऐसा कोई वो नहीं है इशू अभी, सफाई का इशू तो है डबल शिफ्ट में सर, नहीं, सफाई का इशू तो है, पिछले 10 दिन से सफाई का इशू है यहाँ पर, और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये वहाँ के जो स्थानीय निवासी वो ये कह रहे हैं, खुद ये बात नहीं कर रहे आप मैडम आप भी समझ रही हैं, 2 गुटों में उसमें है थोड़ा, 2 गुटों की लड़ाई का खामियाजा आम जनता क्यों भुगतेगी तहसीलदार साहब? 2 गुट आपस में लड़ रहे हैं, उन्हें लड़ने दीजिए, जनता क्यों भुगतेगी? नहीं, तो इसीलिए तो बोल रहे हैं, हमारे जो स्थायी कर्मचारी हैं उसमें काम कर रहे हैं अभी। मुझे ये बताइए, सॉल्यूशन क्या निकलवाया है और आखिर ये 2 गुटों की लड़ाई कब खत्म होगी, क्या कारण है? वो आज खत्म हो गई है मैम, ठीक है। कारण क्या है, क्यों लड़ रहे थे? नहीं, उनका है अलग है, इश्यू कुछ अलग है। इशू अलग है, और उन संस्थाओं ने अपने वर्चस्व की लड़ाई के लिए सफाई कर्मियों को भड़का दिया कि भाई आप काम मत करना, आपको पैसे ज्यादा नहीं मिलेंगे, आपको पैसे कम मिलेंगे। सफाई कर्मी भी इतने बुद्धिमान हैं कि अपना घर उन्हें नहीं देखना कि हम आखिर घर कैसे चलाएंगे, पालन पोषण कैसे करेंगे, जाकर बैठ गए। गंदगी का अंबार लग रहा है, जिम्मेदारी किसकी है? नहीं मैडम, इसमें आ गई है, जो नई संस्था ने चार्ज लिया है वो अभी पहुंचने वाली है। कौन सी नई संस्था? गाड़ियां भी पहुंच चुकी हैं। कौन सी नई संस्था? जो अभी आपने बताया ना, ओम है, उनका कंस्ट्रक्शन जो भोपाल से हुआ था, आ गए, यहाँ के कर्मचारी आ गए काम करने। हाँ, वो आ रहे हैं, आज से काम शुरू हो जाएगा। हो जाएगा या हो गया है सर? नहीं, स्टार्ट हो गया है, आप देख सकते हैं आके, ठीक है, काफी हमने इधर करवा दिया रोड। इस पूरे मामले में जो नगर परिषद के सीएमओ हैं, उनसे भी अनादि टीवी ने बात करने की कोशिश की थी तहसीलदार साहब, लेकिन वो बात करने से बच रहे हैं। उनके खिलाफ क्या कोई एक्शन हुआ है? ये खबर भी निकली है कि उन्हें हटा दिया गया है, कोई नया सीएमओ वहाँ पे पदस्थ किया गया है? हाँ, नए सीएमओ साहब आ गए हैं, वो पाठक जी हैं, चार्ज ले रहे हैं। हाँ, तो अब ये माना जाए कि जो वर्चस्व की लड़ाई अब नहीं होगी और आने वाले समय में यहाँ पर ये नहीं, आने वाले में आज ही सॉल्यूशन हो चुका है और उसका काम टेक ओवर कर लिया है टीम है, काम शुरू कर देगी आज। अगर कुछ होता है तो फिर अगला है सॉल्यूशन है, करेंगे पक्का। तो ओमा ट्रस्ट, क्योंकि सर एक सवाल का और मुझे जवाब दीजिए, ओमा ट्रस्ट ही वो संस्था है जिनके बीच में वर्चस्व की लड़ाई चल रही थी, समाज कुवरी संस्था, ये 2 ट्रस्ट है जिनके बीच में वर्चस्व की लड़ाई चल रही थी। अब हालांकि आप कह रहे हैं कि ओमा ट्रस्ट के सफाई कर्मी आ गए हैं, यहाँ पर काम शुरू कर दिया गया है, लेकिन गारंटी क्या है कि आने वाले समय में परेशानी नहीं होगी? उनके द्वारा काम शुरू किया है, गारंटी क्या है कि आने वाले समय में परेशानी नहीं होगी तहसीलदार साहब?
ये वही संस्था है जो वर्चस्व की लड़ाई लड़ रही है? क्या गारंटी है कि आने वाले समय में काम बंद नहीं करेंगे? नहीं, अभी देखो भविष्य का तो अपन कोई नहीं कर सकते हैं, समस्याएं तो आती हैं, लेकिन सॉल्यूशन तो हम ही को निकालना है, करना ही है उसमें काम। स्थायी सॉल्यूशन निकालिए ना, सवाल तो वही स्थायी है। सॉल्यूशन तो यही तो स्थायी सॉल्यूशन है ना, जो नई टेंडर जारी हुआ है, जो संस्था है आज वो टेक ओवर कर रही है और काम शुरू करेगी। अच्छा। अगर उसने फिर दोबारा किया तो उसके बाद जो भी एक्शन लिया जाएगा उसमें। सर, सफाई कर्मी जो है वो पैसे ज्यादा लेने की भी मांग कर रहे हैं कि हमें कलेक्टर रेट में पैसे चाहिए सफाई के, लेकिन दूसरी तरफ उन्हें कम पैसा दिया जा रहा है। ये मांगे मान ली गई है क्या? नहीं, कलेक्टर रेट का तो अभी हम निर्धारण नहीं कर सकते हैं, तो टेंडर जारी हुआ था उसी टेंडर के बेस पे रखना पड़ेगा। हाँ। अभी कलेक्टर रेट पे हमें नियुक्त करने का हमें वो नहीं है अधिकार। हाँ, तो ये फिर तो उनका जो अभी है नगरीय प्रशासन तो है, आप वहाँ लोगों ने से मनाया जो कैसे सर? ये संस्था को मनाया कैसे, ये बताइए ना। अभी संस्था है वो बाहर से अपने कर्मचारी लेके आ रहे हैं, थोड़ा हाँ। काम करवा रहे हैं। चलिए, उम्मीद है कि आने वाले समय में फिर से ये तस्वीरें ना हो और जो सवाल उठाए जा रहे हैं रहवासियों की तरफ से वो ना उठाए जाए जिम्मेदारों की तरफ से, जिम्मेदारों के ऊपर। बहुत शुक्रिया आपका तहसीलदार साहब, कमलेश जी हमारे साथ जुड़े हुए थे। लेकिन देखिए वो तस्वीरें एक बार फिर से हम आपको दिखाते हैं कि आखिर कैसे स्वच्छ भारत अभियान का सपना पूरा किया जाएगा। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे देश को स्वच्छ बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं, हर साल रेटिंग्स निकाली जाती हैं, हर साल हर जिले को पुरस्कृत किया जाता है इसी दिशा में कि आखिर सफाई को लेकर किसने क्या क्या व्यवस्थाएं की है, कितने उच्च व्यवस्थाएं की हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप देखिए पलेरा में, यहाँ पर जो जिम्मेदार हैं वो ही आंख बंद करके बैठे हुए हैं। नगर परिषद पलेरा, सफाई की दिशा में कोई काम नहीं किया गया और उसका एक मुख्य कारण है वर्चस्व की लड़ाई। सिर्फ वर्चस्व की लड़ाई का खामियाजा यहाँ की जनता भुगत रही है। और वर्चस्व की लड़ाई किसके बीच में है? दो ठेका जो संस्थाएं हैं जो ठेके पर काम करती है, भूमिका समाज कुवरी संस्था और दूसरी ओमा ट्रस्ट। इस पूरे मामले को एक बार फिर से आपको समझा देते हैं कि 10 दिनों से यहाँ के जो कर्मचारी है, सफाई कर्मचारी, काम बंद करके बैठे हुए हैं। सफाई कर्मचारी कलेक्टर रेट पर भुगतान की मांग कर रहे हैं और इसी मांग को लेकर इन्होंने काम बंद कर दिया है। इसके पीछे जो भूमिका नजर आ रही है वो टेंडर की नजर आ रही है। एक बड़ी वजह टेंडर के खेल को माना जा रहा है। नगर में पहले साफ सफाई का ठेका भूमिका समाज कुवरी संस्था के पास था, लेकिन अधिकारियों ने नेताओं के दबाव में आकर ओमा ट्रस्ट को इसका ठेका दे दिया। अब अधिकारियों की करतूत सफाई कर्मचारियों को पसंद नहीं आई और उन्होंने काम बंद कर दिया। हरिमोहन चौबे जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए, नगर परिषद सीएमओ हैं। हाँ हरिमोहन जी, स्वागत है आपका नाधी टीवी पर। ये देखिए जिम्मेदार हैं सीएमओ साहब हैं, हालांकि ये शायद नए ज्वाइन किए हुए जिम्मेदार हैं नगर परिषद सीएमओ, लेकिन बात करने में भी कतरा रहे हैं। क्योंकि इसलिए कतरा रहे हैं क्योंकि अनादि टीवी इनसे सवाल पूछेगा और सवाल पूछे जाएंगे तीखे, जो कि इनको शायद पसंद ना आए और इनकी जिम्मेदारियों से जुड़े हुए सवाल होंगे जिसका जवाब इनके पास नहीं होगा और इसीलिए इन्होंने फोन काट दिया है, सवालों का जवाब देने से बच रहे हैं। तो दो ट्रस्ट, दो संस्थाओं के बीच वर्चस्व की लड़ाई का खामियाजा यहाँ की जनता भुगत रही थी। अब हालांकि तहसीलदार साहब ये कह रहे हैं कि जो लड़ाई है उसका सॉल्यूशन निकाल दिया गया है, सॉल्व कर दी गई है और अब सफाई कर्मी यहाँ पर पहुंच रहे हैं, सफाई व्यवस्था सुचारू रूप से शुरू कर दी गई है। सद्दाम हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सद्दाम, हकीकत क्या है ये आप बताइए, क्योंकि तहसीलदार साहब कह रहे हैं कि सफाई व्यवस्था को फिर से सुचारू रूप से शुरू कर दिया गया है और ओमा ट्रस्ट के ही सफाई कर्मी है जो यहाँ पर काम कर रहे हैं। जी बिल्कुल जय, मैं बता दूं कि जो ओमा ट्रस्ट है उनके द्वारा बाहर से जो सफाई कर्मी हैं वो यहाँ पे पलेरा में लेके आए गए हैं सफाई के लिए, लेकिन जो यहाँ के स्थानीय सफाई कर्मी थे वह लोग अभी नहीं माने हैं काम करने के लिए। अभी काम को चालू करने के लिए बाहर से सफाई कर्मी को बुलाकर यहाँ पे काम चालू करवा दिया गया है। लेकिन उनको कैसे मनाया जाएगा सद्दाम? हमेशा के लिए तो बाहर के कर्मचारी काम नहीं करेंगे ना, आपको मनाना तो जो स्थायी कर्मचारी उन्हें ही पड़ेगा और वो अभी इस वक्त अपने घरों में बैठे हुए अपनी मांगों को लेकर। जी बिल्कुल, वो तो राजनीति। ठीक है, मैं लौटूंगी आपके पास। हमारे साथ राहुल लोधी जी विधायक फोन लाइन पर जुड़ गए। सद्दाम बने रहिएगा। राहुल जी, आवाज आ रही है आपको? चलिए एक बार फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे उनसे। सद्दाम, अपनी बात पूरी करिए। जी बिल्कुल, जो यहाँ के स्थानीय सफाई कर्मी हैं वो राजनीतिक का शिकार हो रहे हैं, जो स्थानीय राजनेताओं की बातों में आकर अपना काम
छोड़कर घर पर बैठे हैं, नुकसान उन्हीं का हो रहा है। सवाल जो बिल्कुल सवाल सिद्धांत यही है कि राजनेताओं की वर्चस्व की लड़ाई का खामियाजा आम जनता तो भुगत रही है, लेकिन इसके साथ साथ ये सफाई कर्मी भी भुगत रहे हैं, क्योंकि जितना पैसा इनको मिल रहा है 6,000 7,000, इसमें ये अपना घर का पालन पोषण करते हैं, अपना भरण पोषण करते हैं, लेकिन अब तो इन्हें वो पैसा भी नहीं मिल रहा है ना, कैसे गुजारा कर रहे हैं फिर? बिल्कुल नहीं मिल रहा है उन्हें, और वो इस चीज का खामियाजा भी भुगत रहे हैं और परेशानी का सामना भी कर रहे हैं। लेकिन स्थानीय जो राजनेता है उन्होंने इस तरह उन लोगों के कान भर दिए हैं कि वो बिल्कुल एक ही जिद पर अड़े हुए हैं कि हमें कलेक्टर रेट पर रखा जाए। और कलेक्टर रेट को उन्हें कौन से बेस पे रखा जाएगा, क्योंकि ऐसा कोई प्रावधान ही नहीं है, ना ऐसा कोई यहाँ के स्थानीय जो प्रशासन है उनको ऐसा अधिकारी नहीं है कि उन्हें कलेक्टर रेट पर रखा जाए। वो जो एनजीओ के माध्यम से जो सैलरी मिलती है उसी के आधार पर ही वो लोग काम करेंगे। लेकिन स्थानीय नेताओं के द्वारा उनके कान में इस तरह से जहर घोल दिया गया है कि वह बिल्कुल काम करने के लिए हाँ कह ही नहीं रहे हैं। और हो सकता है कि आने वाले समय में जो बाहर के यहाँ पे कर्मचारी सफाई कर्मी आ रहे हैं, हो सकता है कि इन दोनों के बीच में विवाद की स्थिति भी बन सकती है। मैम लेकिन उसका सॉल्यूशन तो इन जिम्मेदारों को ही सद्दाम निकालना है ना। और ये जो वर्चस्व की लड़ाई की बात हो रही है, स्थानीय नेताओं की बात हो रही है, इन स्थानीय नेताओं में राहुल लोधी जो विधायक है उनका नाम भी शामिल है, जिनसे बात करने की हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो फोन काट रहे हैं। नहीं, ऐसा तो हमारे सुनने में नहीं आया, लेकिन जो स्थानीय विधायक राहुल सिंह लोधी हैं उनके द्वारा तो इस पूरे मामले को कलेक्टर की ठीक है, मैं लौटूंगी आपके पास। सद्दाम, हमारे साथ गौरव शर्मा जी फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, कांग्रेस जिला अध्यक्ष हैं। गौरव शर्मा जी, स्वागत है आपका अनादि टीवी पर। बहुत बहुत धन्यवाद बहन, बहुत। गौरव शर्मा जी, टीकमगढ़ के पलेरा की बात कर रहे हैं। दो ठेका कंपनियां हैं यहाँ पर, एक है भूमिका समाज कुबरी संस्था, दूसरी ओमा ट्रस्ट। ये दो संस्थाओं के बीच में वर्चस्व की लड़ाई चल रही है। पिछले 10 दिनों से सफाई कर्मियों ने यहाँ पर काम बंद करके रखा हुआ है। गंदगी से लोग इस कदर परेशान है कि अब कोरोना का डर उन्हें नहीं सता रहा है, बल्कि गंदगी से मरने का डर ज्यादा सता रहा है। क्या इस बारे में आपको जानकारी है? विभिन्न समाचार पत्रों के माध्यम से और व्हाट्सएप के ग्रुपों के माध्यम से ये थोड़ी सी जानकारी मेरे पास आई थी। हाँ। और ये अकेली पलेरा की स्थिति नहीं है मैडम, ये टीकमगढ़ में भी कर्मचारी हड़ताल पर जा चुके हैं, सफाई कर्मचारी। और आज से ही शायद उनकी हड़ताल प्रारंभ है टीकमगढ़ में भी और पलेरा में भी। ये तो चारों तरफ ये लोग स्वच्छता के नाम पर दुनिया भर की बातें करेंगे, काम कुछ नहीं करेंगे। किन मांगों को लेकर गौरव जी, किन मांगों को लेकर ये सफाई कर्मी हड़ताल कर रहे हैं? आप तो विपक्ष में हैं, आपकी तो भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है यहाँ पर। जी, ये इनको एक तो ओवर टाइम जरूरत से ज्यादा करवाया जा रहा है, कर्मचारियों की संख्या नहीं बढ़ाई जा रही, और उनको किसी भी प्रकार की कोई भी सुविधा ना किट दी जा रही है इस समय, क्योंकि कोरोना काल चल रहा है। लोगों की सुरक्षा, लोगों की शरीर की सुरक्षा ये प्रायोरिटी पे होना चाहिए। लेकिन गौरव जी, हालांकि पूरे टीकमगढ़ में क्या चल रहा है उस पर अभी हम बात नहीं कर रहे हैं। हालांकि आप कह रहे हैं कि वहाँ भी सफाई कर्मी हड़ताल पर हैं, तो उनकी अपनी मांगों को लेकर वो हड़ताल पर होंगे। लेकिन पलेरा में अगर बात की जाए तो यहाँ पर तो स्थानीय नेताओं के वर्चस्व की लड़ाई चल रही है, दो संस्थाओं की वर्चस्व की लड़ाई चल रही है, और उसी का खामियाजा सफाई कर्मी भुगत रहे हैं। पूरे जिले की यही स्थिति है मैडम। और पलेरा तो चूंकि राजनीति का अखाड़ा केंद्र है टीकमगढ़ जिले का, वहाँ पर हरिशंकर खटीक जी भी है, राहुल लोधी जी भी है, भाजपा का गढ़ है पलेरा। हाँ। वहाँ तो विगत 15-20 साल से भाजपा ही की नगर पंचायत जीत रही है, और उन लोगों के पास तो मतलब विपक्ष पे आरोप लगाने को कुछ है ही नहीं। बस ये है कि खुद से कुछ काम नहीं करना चाहते। तो लेकिन आप लोगों की तरफ से क्या कदम उठाए जा रहे हैं? गौरव शर्मा जी, सवाल तो जनता उनसे तो पूछेगी, लेकिन आपसे भी पूछेगी ना कि आखिर आपने उनके परेशानियों के निराकरण के लिए क्या कदम उठाए हैं? बिल्कुल मैडम, आपके माध्यम से चूंकि आज ही ये पलेरा वाला विषय हम लोगों के सामने आया है, हम बिल्कुल अभी आधे घंटे में मालूम करके और वहाँ के ब्लॉक अध्यक्ष जी से बात करके आधे घंटे बाद आपसे कांटेक्ट करें सर, आधे घंटे बाद आपसे कांटेक्ट करें, आप स्थिति को सही कर देंगे? गौरव शर्मा प्रयास करते हैं, देखते हैं मैडम। बाकी आप देखते रहिए पूरे प्रदेश में भाजपा की तरफ से क्या माहौल बना हुआ है। हमारे तो प्रयासों से भी हम लोगों पे जाने कौन कौन सी कार्रवाई होने का खतरा है। क्या बता रहे हैं आप लोग? कार्रवाई से आप डर रहे हैं, विपक्ष में भूमिका नहीं निभा पा रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका गौरव शर्मा जी, कांग्रेस जिला अध्यक्ष हमारे साथ जुड़े हुए थे। तो पलेरा की ये जो तस्वीरें हैं वो आपने देखी है, स्वच्छ भारत अभियान को यहाँ पर किस तरह से पलीता लगाया जा रहा है। ये पूरा खेल टेंडर का बताया जा रहा है। एक संस्था है
भूमिका समाज कुवरी संस्था और दूसरी संस्था ओमा ट्रस्ट, इन दो संस्थाओं के बीच में वर्चस्व की लड़ाई चल रही है और जिसमें पीछे से हाथ स्थानीय नेताओं का भी माना जा रहा है। कई मांगे हैं और एक तरफ दूसरी तरफ सफाई कर्मियों को भड़काया भी जा रहा है कि भाई आपको मनमाने रेट पर काम नहीं मिलेगा, कम पैसे मिलेंगे काम के, और इसीलिए सफाई कर्मी अपने घर में बैठे हुए हैं। सीएमओ साहब इस मामले में बोलने से बचते नजर आए, हालांकि अब उन सीएमओ साहब को हटा दिया गया है। सवाल यह है कि आखिर इन स्थानीय नेताओं या फिर इन ट्रस्टों की, इन संस्थाओं की वर्चस्व की लड़ाई का खामियाजा आखिर आम जनता क्यों भुगत रही है। दूसरी तरफ कांग्रेस में बैठी विपक्ष से भी कई सवाल खड़े किए जाते हैं, उनसे भी कई सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन उनका जवाब केवल एक होता है कि पूरे प्रदेश में इस वक्त भाजपा की सरकार है, ज्यादातर सीटों पर भाजपा काबिज है और इसी के कारण हम कुछ काम करते हैं तो हमारे खिलाफ कार्रवाई हो जाती है। लेकिन इसका जो खामियाजा है वो केवल आम जनता को भुगतना पड़ रहा है। इसी के साथ फिलहाल आवाम की आवाज में इतना ही। खबरों के लिए आप देखते रहिए अनादि टीवी। नमस्कार।